हमारा सौरमंडल हमारा घर है जिसमें हम रहते हैं। हमारा ग्रह पृथ्वी भी इसी सौरमंडल का हिस्सा है। दोस्तों, क्या आपने कभी ग्रहों की आवाजें सुनी है? क्या उनमें आवाजें भी होती है? क्यों इतनी डरावनी है शनि ग्रह की आवाज? अब आप लोग हैरानी में पड़ ही गए होंगे कि यह आवाज कहां से आती है। अंतरिक्ष में कोई कैमरा तो नहीं लगा है जिससे हम उन आवाजों को कैप्चर कर सके। तो दोस्तों, आपको बता दें कि अंतरिक्ष में मौजूद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों के द्वारा रिकॉर्ड की जाती है, जो कि इन तरंगों को सुन पाना हमारे लिए नामुमकिन सा है। पर वैज्ञानिकों ने एक ऐसा यंत्र तैयार किया है जो कि इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में चेंज कर देते हैं। मतलब यह है कि इन आवाजों को इसी तरह से मापा और जांचा जाता है जिससे हम उन आवाजों को सुन सकते हैं। ये आवाजें आपको रहस्य में डाल देगी। कृपया अच्छी आवाज सुनने के लिए हेडफोन का यूज जरूर करें। नंबर 1, सूर्य की आवाज। नंबर 2, बुध ग्रह यानी मर्क्यूरी। नंबर 3, शुक्र ग्रह की आवाजें। नंबर 4, हमारी धरती यानी पृथ्वी की आवाज। नंबर 5, मार्स यानी मंगल ग्रह की आवाजें। नंबर 6, जुपिटर यानी बृहस्पति की आवाज। नंबर 7, सैटर्न यानी शनि ग्रह की आवाजें। नंबर 8, यूरेनस ग्रह की आवाज। नंबर 9, नेपच्यून ग्रह की आवाजें। नंबर 10, प्लूटो की आवाज।
नंबर 11 चंद्रमा की आवाज। और दोस्तों आखिरी पड़ाव में हमारे मिल्की वे यानी ब्रह्मांड की आवाज सुन लेते हैं। आपको इनमें से सबसे डरावनी साउंड कौन से ग्रह की लगी, नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अंतरिक्ष के बारे में ऐसे ही जानकारी आपको अच्छी लगती होगी तो आप सभी दर्शकों से निवेदन है कि हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। आगे भी हम ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग जानकारियां अंतरिक्ष की लाते रहेंगे। हमारी वीडियो अपने मोबाइल पर सबसे पहले देखने के लिए उस घंटे के बटन को दबाना ना भूलें। एंड स्क्रीन में आपको हमारी पुरानी वीडियोस दिखाई दे ही रही होगी। मिलते हैं अगले दिलचस्प वीडियो में।